Okay, so yesterday we have started the crystal field splitting in in octahedral field. Okay, so just let me share the presentation. Okay, so yesterday we started with the splitting of p orbitals, okay, in the crystal, in the octahedral field. But nobody asked me about the about one thing, that when we are saying that because of repulsion there is increase in energy of orbitals, right? That is what I told you. Okay, so what happened with the attraction? Because there were two forces, one was attraction and other was repulsion. So if there was just wait a second. So if there was increase in energy because of repulsion that we were talking about yesterday, so what happened because of attraction? Because there should be a decrease in energy because of attraction also. Okay. So what should be the overall effect? Whether there should be, like, if your compound, if your metal ion is in free state, free ion, and if your metal ion is in octahedral field, so what should be the, what should be the complete outcome of the metal ion being in the octahedral field? Whether there should be an overall increase in energy or overall decrease in energy? Because we have both the forces, attractive and repulsive forces. As I told you, attraction was between the metal ions and the electrons of the ligand. So the positive metal ion center and the electrons of ligand, and the repulsion was between the electrons of the metal as well as the electrons of the ligand. Okay, and yesterday all the discussion was centered around the repulsive forces. Yesterday all the discussion was centered around the repulsive forces, and I was telling you that there should be an increase in energy. Okay, so can anybody tell what should be the actual outcome when the free ion is getting surrounded by six ligands, or free ion is present in an octahedral field? So what should be the overall change in the energy? There should be decrease or increase in energy? एनर्जी विल बी सेम ना मैम, नाम एनर्जी विल डिक्रीज, इंक्रीज मैम एनर्जी विल बी सेम ना, इट विल मेंटेन द ऑर्बिटल बाय डिक्रीज, वन विल बी डिक्रीजिंग एंड द अदर विल बी इंक्रीजिंग. मैम प्लीज रिपीट द क्वेश्चन अगेन. Okay, now is it the voice is coming? Yes, ma'am. Yeah, Yes, ma'am. so yes, again I'm just repeating my question, that when we move from the metal ion to the metal, the octahedral field, right? That means if we move from the free metal ion to, to the coordinated one. Okay, so what should happen there? Should there be a decrease total overall? Overall, should there be a decrease in energy or increase in energy?
because we know that two forces are there, attraction is there, repulsion is there. Okay, now firstly, are you getting the question? Firstly, yes increase in energy, ma'am, the energy increase decrease dono le rahe hain, increase or decrease the dono energy. Hoga. मैम द एनर्जी विल बी कॉन्स्टेंट मैम क्योंकि जितना ऊपर जाएगा उतना यस नो दिस इज समथिंग दिस इज यू आर टेलिंग बिकॉज यू ऑलरेडी नो क्रिस्टल फील्ड थ्योरी ओके जस्ट लेट मी अगेन एक्सप्लेन अगर फ्री मेटल आयन एग्जिस्ट क्यों नहीं करता है व्हाट इज द रीजन दैट फ्री मेटल आयन डज नॉट एग्जिस्ट इट हैज टू बी ऑलवेज स्टेबलाइज्ड बाय सम एनायन राइट है ना ये चीज ओके सो इसलिए नहीं होता है तो इसका मतलब क्या है कि फ्री मेटल आयन has the highest amount of possible energy, wo highest energy state mein rehta hai, that is why it is unstable. And when it is surrounded by ligand or when it is forming a certain complex, that means we are moving the system energetically, if you think, we are moving a system to a more stable state, that is why we are getting the certain kind of complexes. कोई भी अगर आपने reaction किया, forward direction में reaction जा रहा है, अगर आप metal ion से complex की तरफ जा रहे हैं, तो complex should be more stable as to the metal. That is the fact because we are actually obtaining the complex, not the metal ion. Already I told you that free metal ion is a hypothetical concept, right? Because free metal ion does not exist. Okay, but so that means if we are forming a complex, there should be an overall decrease in the energy of system as compared to the free metal ion. But after, you know, after your metal ion is being surrounded by the octahedral field and there is an overall decrease in the total energy of the system, then what will happen because of presence of ligand at certain directions, that is what we are talking about. Just see this one, this diagram. I'm just the p orbital, d orbital pe hum log abhi gaye nahi the. This is your p orbital in free metal ion, okay? This is your p orbital in the free metal ion when metal ion is not being surrounded by any kind of electrostatic field, okay? Electrostatic field, because this is an hypothetical situation, because this cannot happen in reality. Always your metal ion is stabilized by certain kind of anion or certain kind of complex formation. Okay, so whenever, first of all, there will be lowering of energy due to electrostatic attraction. That is what we were talking about yesterday. Pehla aapka force kya tha, attraction ka hai aur ek repulsion ka bhi force hai. There should be increase in energy due to electrostatic repulsion. That means when your p orbital, what will be happening with your p orbital when your metal ion is in octahedral field? Overall decrease in energy you can see. Okay, just let me show it is in this way. Okay, so now we are not talking about T2G, EG and barycenter. Okay, we are just talking about the fact that whenever certain system is being formed, okay, the upper green line, the dotted line, this show p orbital here has a higher energy when it was in a free metal ion state. The last one here, right here, you can see there is an overall decrease in the energy because your energy bar, which is represented by the green line, has decreased to this level, right? But this decrease is actually result of attraction as well as the repulsion forces. So always remember, whenever you know whenever you are obtaining certain kind of complex from a free metal ion or certain kind of salt from a free metal ion, it is always more stable. Free ion has the, आप तो पहले ही जानते हैं, फ्री आयन आया और रेडिकल्स और व्हाटएवर यू आर स्टडिंग, दीज आर हाई फाइल बिकॉज दीज आर हाईली अनस्टेबल. फ्री मेटल आयन डज नॉट एग्जिस्ट. इट इज, और कभी आपने देखा है कि एम प्लस रहता है? नहीं रहता. एम प्लस इज ऑलवेज सराउंडेड बाई अ सर्टेन एनायन और इट इज स्टेबिलाईज बाई कॉम्प्लेक्स फॉर्मेशन. एंड दैट इज वाई इफ, अगर आप फिर से क्रिस्टल फील्ड में जाएंगे तो हम उसको क्रिस्टल फील्ड स्टेबिलाईजेशन एनर्जी कहते हैं. अगर टोटल ओवरऑल एनर्जी अगर एग्जैक्ट रहती या इंक्रीज कर रही होती तो इट वुड नॉट हैव बीन क्रिस्टल फील्ड स्टेबिलाईजेशन एनर्जी. ओके, सो व्हेनेवर देयर इज कॉम्प्लेक्स फॉर्मेशन, देयर इज ओवरऑल स्टेबिलाईजेशन ऑफ द सिस्टम. ओके, आई एम जस्ट कंपेयरिंग फ्रॉम द फ्री मेटल आयन एंड टू द कॉम्प्लेक्स फॉर्मेशन, टू स्टेट्स. आई एम नॉट कंपेयरिंग व्हाट इज हैपनिंग इन द स्फेरिकल एंड द ऑक्टाहेड्रल फील्ड. So is there any confusion in understanding this diagram?
No, ma'am. Just no, ma'am. Yes, ma'am. ये कैसा रहेगा? नहीं, ये तो ये एनर्जी डायग्राम, इट इज नॉट एन एनर्जी डायग्राम, इट इज जस्ट अ रिप्रेजेंटेशन. ठीक है, कर्व तो बनाया ही नहीं है. कर्व तब होता है जब हम एनर्जी को एट सर्टेन फंक्शन पे प्लॉट कर रहे होते हैं. ठीक है, इट इज ओनली अ रिप्रेजेंटेशन दैट व्हाट इज हैपनिंग विद योर ऑर्बिटल इन टर्म्स ऑफ एनर्जी. ग्राफ अगर आप प्लॉट करेंगे तो आपको उस स्टेट की एनर्जी पता होनी चाहिए, इन दोनों स्टेट्स की एनर्जी पता होनी चाहिए, देन ओनली यू कैन प्लॉट अ ग्राफ व्हिच इज फॉर्मिंग अ कर्व और सर्टेन सिग्मॉइड और एनी ग्राफ दैट इज कमिंग. ओके, सो देयर शुड ऑलवेज बी एन ओवरऑल डिक्रीज इन द एनर्जी बिकॉज देयर इज कॉम्प्लेक्स फॉर्मेशन फ्रॉम द मेटल आयन. सो यस्टरडे वी डिड नॉट डिस्कस दैट व्हाट इज हैपनिंग विद द इलेक्ट्रोस्टैटिक अट्रैक्शन बिकॉज इट इज ऑल्सो देयर. सो अट्रैक्शन इज अल्टीमेटली स्टेबलाइजिंग द सिस्टम and repulsion is comparatively destabilizing the system, but overall energy should always be decreasing. Otherwise there will not be any complex formation. तब तो free metal ion ही stable रहता, क्या जरूरत थी उसको complex बनाने की? अगर आपका free metal ion और complex state में energy same है, so there was no need for the metal ion to form a complex, right? So that means it is related to the energy. The one which I think Shivangi, she said कि the energy remains constant. This is another thing, the T2G EG splitting that she is talking about, that is another thing that we will see while we will be studying the d orbitals. Okay, so I think the p orbitals are clear now, and let us move to the d orbitals. Okay, before reading anything which is written here, just let me explain one by one for the sake of simplicity. People, what it was considered that let us consider our free ion or Mn plus charge, that means your metal ion, as a hollow sphere, and the ligand is actually distributed on the surface of that sphere. So just let me share this whiteboard and then I will be able to explain it in a better way. Okay, so I think the whiteboard is visible to everyone. Okay, so to understand this energy change or what should be happening with the orbitals, for the sake of simplicity, the people try to understand it in a stepwise manner. First, what they hypothesize that let us consider our metal ion as a hollow sphere which has positive charge in the center. Your metal has a positive charge in the center. Okay, and since it is an hollow sphere, so let us consider that your ligand is distributed on the periphery or on the surface of this hollow sphere. Okay, so if we are going to formation of an octahedral complex, so it was considered in two steps. So first step is this is, let us consider this as a free metal ion. Okay, then from there they said that suppose six ligands are there, so how many electrons will be there octahedral field? 12 electrons there. Okay, that means they considered that when your metal ion is in the center, the 12 electrons are first distributed on the surface of the metal ion. So that means they are equally distributed on the surface of the metal ion. That means they are going to produce a spherical field. Okay, this is exactly, this is not something which is happening in reality, but people for the sake of simplicity they considered the formation of octahedral complex in a stepwise manner. उन्होंने stepwise manner में octahedral complex का formation study किया. First step पे they said कि पहला step क्या है कि हमारे पास free metal ion है, हमने उनको उसको octahedral field में रखा. सबसे पहले क्या है हमारे पास six ligands है, that means 12 electrons है.
सो पहला स्टेप कंसिडर किया गया कि योर मेटल आयन इज इन प्रेजेंस ऑफ द इलेक्ट्रोस्टैटिक फील्ड ऑफ 12 इलेक्ट्रॉन्स बट फर्स्ट दे आर प्रोड्यूसिंग अ स्फेरिकल फील्ड दैट मीन्स ऑल द इलेक्ट्रॉन्स आर डिस्ट्रीब्यूटेड यू नो ऑन द सर्फेस ऑफ द योर मेटल आयन विच इज बींग कंसिडर्ड एज द होलोस्फियर देन आफ्टर सिंस एक्चुअली वॉट इज हैपनिंग बिकॉज दिस इज ऑक्टाहेड्रल फील्ड दैट वी आर टॉकिंग अबाउट दैट मीन आफ्टर दी स्फेरिकल फील्ड नाउ योर मेटल आयन दिस इज द होलोस्फियर एंड नाउ द 12 इलेक्ट्रॉन्स हैव डायरेक्टेड देमसेल्व्स इन सिक्स पेयर्स ऑफ टू इलेक्ट्रॉन्स ईच नाउ दे आर प्रोड्यूसिंग एन ऑक्टाहेड्रल फील्ड सो वॉट आर द टू स्टेप्स फर्स्ट स्टेप इज दैट योर मेटल आयन इज फर्स्ट इन प्रेजेंस ऑफ अ स्फेरिकल फील्ड प्रोड्यूस्ड बाई 12 इलेक्ट्रॉन्स And since this we are explaining the octahedral field, that means now the ligands will be directed in octahedral field, that means the ligand will be distributed along certain Cartesian coordinates. So now your metal ion is actually in the octahedral field. So these were the two steps that people considered. Okay, am I clear up to this point? This is only two steps. This is not actually happening in reality. This is only for the sake of explanation that how we are going to going to explain the change in the energy during formation of complex. Okay, so we started from the very basic ion, that is the free metal ion. उसके बाद हमने उसको क्या किया कि 12 electrons का spherical field में रखा, that means वहाँ पे हमारा degeneracy नहीं loss होगा. फिर हमने 12 electrons के spherical field से उसको 12 electrons के octahedral field, that means 6 ligands के 2 electrons each करके हमने उसको octahedral field में रखा, जहाँ पे there will be loss of degeneracy. Am I clear up to this point? Yes, ma'am. Okay, so this diagram actually represents the same thing, that here your free metal ion, first it was considered that it is a two-step process. You can read it here also. In the first step, the 12 electrons will impose a spherically symmetrical field and get equally distributed on the metal surface. Okay, and then the second step was that the total charge of 12 electrons will be distributed at six separate points because we have six ligands which are approaching along the Cartesian coordinates x, y, z. Okay, and that will be two electrons each. That means we will be having 12 electrons here. The difference between the spherically symmetrical and the octahedral field is that spherically symmetrical mein there is no question of specialty because wo charge ek tarah se blanket ki tarah hai. Ek charge ka 12 electron ki charge ka blanket hai which is surrounding your metal ion. But यहाँ पे there is directionality, okay? So now we have to see that what will happen with the energy. Okay, so these points I am explaining it in little bit detail. आपको books में सब कुछ मिलेगा, but you know you have to understand the basics because आगे आप जब more complicated theories में जाएंगे, और yesterday only that question जो मैंने आपको पूछा था, वो question आप तब explain कर पाएंगे जब आपको energy का पूरा criteria पता हो. आपको ये पता हो कि टाइप ऑफ लिगेंड या नेचर ऑफ लिगेंड किस तरह से क्रिस्टल फील्ड स्प्लिटिंग को अफेक्ट करता है या कितने नंबर ऑफ लिगेंड कैसे अफेक्ट करते हैं, देन ओनली यू विल बी एबल टू आंसर दोस काइंड ऑफ कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चंस. ओके, सो नाउ वी हैव टू कंसिडर दैट विल दिस रीडिस्ट्रीब्यूशन ऑफ चार्ज, क्योंकि जब हम स्फेरिकल सिमेट्रिकल फील्ड से ऑक्टाहेड्रल फील्ड में जा रहे हैं तो क्या हो रहा है, केवल रीडिस्ट्रीब्यूशन ऑफ चार्ज हो रहा है. चार्ज जो पहले टूर प्लेट की तरह था वो रीडिस्ट्रीब्यूट होके डायरेक्शनल चार्ज के फॉर्म में आ गया. ठीक है, सो दैट मीन्स विल दिस रीडिस्ट्रीब्यूशन ऑफ चार्ज विल ऑल्टर द टोटल एनर्जी ऑफ सिस्टम, दैट वी हैव टू सी. द पर्पज ऑफ एक्सप्लेनिंग दिस होल एक्सरसाइज और डूइंग दिस होल एक्सरसाइज इज ओनली टू अंडरस्टैंड दैट वॉट विल हैपन विद द एनर्जी when we put our ion in the free state or in the spherical state or in the octahedral field. Okay, so first of all ki jab hamare paas directionality present hai, ligands are approaching along x y z direction. Okay, so what will happen with the d orbitals? Octahedral fields mein d orbital ki degeneracy loss ho jati hai. Theek hai, jo maine aapko kal hi explain kiya tha, degeneracy loss hone ka matlab kya hai, जो 5d ऑर्बिटल्स इक्वल एनर्जी के थे वो अब स्प्लिट कर जाएंगे. ठीक है, स्प्लिट क्यों करेंगे? स्प्लिट करेंगे इस बेसिस पे कि लिगेंड आपका किस डायरेक्शन से अप्रोच कर रहा है. ठीक है, तो ऑक्टाहेड्रल में वी सेड दैट लिगेंड इज अप्रोचिंग अलोंग एक्स वाई जेड कोऑर्डिनेट्स. ओके,
अगर लिगेंड एक्स वाई जेड कोऑर्डिनेट्स की तरफ से अप्रोच कर रहा है तो मेटल के जो डी ऑर्बिटल हैं उन डी ऑर्बिटल्स में से वो डी ऑर्बिटल जो जिनके लोब्स अलोंग एक्स वाई जेड एक्सिस है दे विल फील ग्रेटर रिपल्शन एज कम्पेयर टू दी डी ऑर्बिटल्स विच आर डायरेक्टेड इन बिटवीन दी एक्स वाई जेड कोऑर्डिनेट्स। ठीक है, अगर आपके पास डी ऑर्बिटल है, ये सिंपल सा कोलिजन का फैक्टर है। अगर आपका आप कहीं किसी पॉइंट पे आप कहीं पर है एंड समबडी इज डायरेक्टली अप्रोचिंग यू, देन यू विल डेफिनेटली फॉल। एंड इफ अगर आपका अगल बगल से निकल जाएगा तो यू विल नॉट फॉल, राइट। तो ऐसा ही है कि अगर आपका डी ऑर्बिटल उस डायरेक्शन में है जिस डायरेक्शन में लिगेंड आ रहा है तो उस डी ऑर्बिटल को सबसे ज्यादा रिपल्शन फील होगा, और वो डी ऑर्बिटल जो लिगेंड के डायरेक्शन में नहीं है वो डी ऑर्बिटल को रिपल्शन कॉम्परेटिवली कम फील होगा। ठीक है, क्योंकि वहां पे उतना स्ट्रॉन्ग इंटरेक्शन नहीं हो रहा होगा। सो इस तरह से जो आपके 5d ऑर्बिटल जो पहले हमने इक्वल माना था वो अब दो तरह के हो गए। तो वो दो कौन से ऑर्बिटल हो गए? द फर्स्ट सेट ऑफ ऑर्बिटल जिसका लोब अलोंग दी एक्स वाई जेड कोऑर्डिनेट्स है, ठीक है, वो ऑर्बिटल्स है डी एक्स स्क्वायर माइनस वाई स्क्वायर एंड डी जेड स्क्वायर, राइट। और जिन ऑर्बिटल्स के लोब इन बिटवीन दी एक्सिस है वो है डी एक्स वाई डी वाई जेड डी जेड एक्स, ठीक है। सो इन दोनों सेट्स में से किसकी एनर्जी ज्यादा इंक्रीज करेगी? यस, तो इन दोनों सेट्स में से डी एक्स स्क्वायर माइनस वाई स्क्वायर और डी जेड स्क्वायर की एनर्जी ज्यादा इंक्रीज करेगी एज कम्पेयर टू डी एक्स वाई वाई जेड एंड जेड एक्स, ठीक है, क्योंकि उनके लोब्स अलोंग द एक्सिस है, बाकी तीनों के लोब्स इन बिटवीन द एक्सिस है। सो द ओरिजिनल डी ऑर्बिटल्स व्हिच वेयर डी जनरेट इन अ स्फेरिकल फील्ड और इन द प्री मेटल आयन आर नाउ गोइंग टू बी नॉन डी जनरेट। दैट मीन्स नॉन डी जनरेट कहने का मतलब क्या है कि ऑर्बिटल्स की एनर्जी डिफरेंट हो जाएगी। डी जनरेसी का मतलब है सारे ऑर्बिटल्स की एनर्जी सेम है, ठीक है। सो These are your d orbitals when metal ion is spherically symmetrical field. ये कौन सा state show कर रहा है? This is showing this part here, right? This one, this sphere that metal ion is spherically surrounded by 12 electrons. So it is being represented by this diagram, this one, okay? And this is the overall energy of the system at this state, okay? Now we said कि dz square minus y square और dx square की एनर्जी इंक्रीज कर जाएगी बिकॉज इनके दोनों के लोब जो है वो एक्स वाई जेड एक्सिस के अलोंग है, ठीक है। dx y और वाई जेड और जेड एक्स की एनर्जी कॉम्परेटिवली कम इंक्रीज करेगी क्योंकि इनके लोब इन बिटवीन द एक्सिस है। सो क्या इस तरह का स्प्लिटिंग डायग्राम होगा? नो मैम, नहीं होगा। मैम वन थिंग, जब आप yes. उसका ऑक्टाहेड्रल जब मेटल फ्री आयन जब थे उससे जब इंटरेक्शन हुआ 6 लिगेंड्स का तो वहां भी तो इंक्रीजिंग ऑफ एनर्जी होंगे मैम। जो जस्ट वेट, नो जस्ट वेट अ सेकंड, मैं आपका क्वेश्चन समझ गई। फ्री मेटल आयन के साथ एनर्जी कंपैरिजन आई विल शो यू। फर्स्ट लेट अस अंडरस्टैंड व्हाट इज हैपनिंग व्हेन वी आर गोइंग फ्रॉम स्फेरिकल टू एन ऑक्टाहेड्रल फील्ड, ठीक है। स्फेरिकल फील्ड में हमने बोला कि इस कोई स्प्लिटिंग नहीं होगी, ठीक है, ये हमारा स्फेरिकल फील्ड का डायग्राम है। यहाँ से जब हम ऑक्टाहेड्रल फील्ड में गए तो हमने बोला कि जिनके लोब्स अलोंग द एक्सिस डायरेक्टेड है उनके एनर्जी ज्यादा करेगी, जिनके लोब्स इन बिटवीन द एक्सिस डायरेक्टेड है उनकी एनर्जी कम इंक्रीज करेगी, ठीक है। तो इस टाइप का कुछ जनरेशन हो सकता है, ठीक है, बट विल इट बी अ करेक्ट डायग्राम? नहीं, बिकॉज वॉट इज हैपनिंग, स्फेरिकल से जब हम ऑक्टाहेड्रल में जा रहे हैं, ठीक है, तो वहां पे क्या चेंज इन एनर्जी होनी चाहिए? हाँ, यस, जब हम लोग स्फेरिकल फील्ड से ऑक्टाहेड्रल फील्ड में जा रहे हैं, ठीक है, तो क्या चेंज हो रहा है? ओनली देयर इज रीडिस्ट्रीब्यूशन ऑफ चार्ज। एनर्जी आपकी डिपेंडेंट है अमाउंट ऑफ चार्ज Q1 Q2 अपॉन R पे आपकी एनर्जी है। अगर आप इस डायग्राम में देखें, यहाँ पे भी 12 इलेक्ट्रॉन है और आपका N प्लस मेटल आयन है, यहाँ पे भी टोटल इलेक्ट्रॉन्स तो 12 ही है और N प्लस मेटल आयन है। सो एनर्जी विल नॉट बी चेंजिंग फ्रॉम स्फेरिकल सिमेट्रिकल फील्ड टू एन ऑक्टाहेड्रल फील्ड, ओनली देयर इज अ रीडिस्ट्रीब्यूशन ऑफ चार्ज।
सो एनर्जी तो कांस्टेंट रखनी है, ठीक है। जब हम स्फेरिकल से ऑक्टाहेड्रल में जा रहे हैं, फ्री आयन अभी हम लोग नहीं बात कर रहे हैं, अभी हम लोग केवल स्फेरिकल और ऑक्टाहेड्रल के बीच का डिफरेंस देख रहे हैं, ठीक है। सो दैट मीन्स दिस काइंड ऑफ रिप्रेजेंटेशन इज नॉट करेक्ट, ओके। दैट इज वाई जब आपको ये बोला जाता है कि टी टू जी डी एक्स वाई वाई जेड और जेड एक्स जो है वो नीचे बैरी सेंटर से नीचे रहते हैं और एक्स स्क्वायर माइनस वाई स्क्वायर और जेड स्क्वायर बैरी ऊपर बैरी सेंटर से ऊपर होते हैं, इसका मतलब ये नहीं है कि डी एक्स वाई वाई जेड और जेड एक्स जो है वो अट्रैक्ट हो रहे हैं इसलिए उनकी एनर्जी कम है। इट इज ऑनली डन टू कीप द बैरी सेंटर कॉन्स्टेंट सो दैट वी डू नॉट चेंज द ओवरऑल एनर्जी ऑफ द सिस्टम from spherical to an octahedral field. Now you can understand the irony in this one. अगर आपको सीधे सीधे ये डायग्राम दिखा दिया जाता, ठीक है, ये वाला है ना, इस डायग्राम को देख के आपके दिमाग में क्या आएगा कि x square minus y square और z z square जो है वो ज्यादा रिपेल हो रहा है और जबकि एक्स वाई वाई जेड और जेड एक्स जो है वो ज्यादा अट्रैक्ट हो रहा है, दैट इज वाई इसकी एनर्जी घट रही है और इसकी एनर्जी बढ़ रही है, ठीक है। बट इट इज नॉट हैपनिंग, बोथ द ऑर्बिटल्स आर बीइंग रिपेल्ड, बट टू कीप द बैरी सेंटर कॉन्स्टेंट वी कंसिडर दैट दिस इज बीइंग स्टेबलाइज्ड अमाउंट बाय सम अमाउंट ऑफ एनर्जी एंड दिस इज बीइंग डीस्टेबलाइज्ड बाय इक्वल अमाउंट ऑफ एनर्जी, मतलब एक्स स्क्वायर माइनस वाई स्क्वायर और जेड स्क्वायर में जितना बैरी सेंटर से ज्यादा एनर्जी है एक्स वाई वाई जेड और जेड एक्स में उतना ही बैरी सेंटर की तुलना में कम एनर्जी होगा, यानी कि डिक्रीज इन एनर्जी ऑफ दिस एक्स वाई वाई जेड एंड जेड एक्स ऑर्बिटल शुड बी इक्वल टू इंक्रीज इन द एनर्जी ऑफ डी एक्स स्क्वायर माइनस वाई स्क्वायर एंड डी जेड स्क्वायर ऑर्बिटल। सो दिस सेट ऑफ ऑर्बिटल्स वी कॉल टी टू जी एंड दिस सेट ऑफ ऑर्बिटल्स वी कॉल टी जी एंड दिस इज योर बैरी सेंटर और सेंटर ऑफ ग्रेविटी, ओके। Am I clear up to this point? Is there any confusion? No, ma'am. No, ma'am. No, ma'am. Okay. So now the question that one of you asked that what will happen in case of free metal ion? Agar uske saath energy comparison dekhe d orbital ka. I did not. I think I have not brought this graph here today, but I can explain it here. These are your 5d orbitals in free state. स्फेरिकल फील्ड में जाएंगे, ठीक है, अगर इस स्फेरिकल फील्ड में जाएंगे सो दिस विल बी योर स्फेरिकल फील्ड टोटल, बिकॉज़ यहां पे बीच में एक स्टेप और होगा, डिक्रीज करेगा फिर इंक्रीज करेगा, ओके। यू कैन सी, एक्चुअली आई वाज जस्ट वेट अ सेकंड, इसको और भी डिटेल में हम लोग समझ सकते हैं, ओके। सो दिस इज योर फ्री मेटल आयन, स्टेप बाय स्टेप चलते हैं। पहले क्या होगा, अगर हमने इस फ्री मेटल आयन को 12 इलेक्ट्रॉन्स की इलेक्ट्रोस्टैटिक फील्ड में रखा तो पहला स्टेप था हमारा क्या, अट्रैक्शन। पहला स्टेप था अट्रैक्शन, फिर क्या हुआ, दूसरा स्टेप था रिपल्शन। तो दैट मींस ये दोनों डायग्राम कर रहे हैं एक्सप्लेन स्फेरिकल फील्ड को, ठीक है, एम आई क्लियर। अब इस स्टेप से इफ वी आर मूविंग इन ऑक्टाहेड्रल फील्ड सो व्हाट इज हैपनिंग, दिस वन प्लेटिंग विल टेक प्लेस, राइट। सो दिस इज योर ऑक्टाहेड्रल फील्ड, इज देयर एनी कंफ्यूजन इन अंडरस्टैंडिंग दिस वन? नो मैम, क्लियर हो गया, ठीक है। सो एनर्जी टोटल फ्री आयन की तुलना में तो अच्छा, देयर इज वन मिस्टेक, आपने नहीं पॉइंट किया, ये ज्यादा नहीं हो सकता है, ठीक है। टोटल फ्री आयन से इसकी एनर्जी अल्टीमेटली तो कम ही होनी चाहिए, ठीक है, दैट मीन्स दैट इज दी, यहाँ से तो एनर्जी कम ही होनी चाहिए, ठीक है। फ्री मेटल आयन की तुलना में आपका ऑक्टाहेड्रल फील्ड में स्प्लिटिंग अगर है तो भी फ्री मेटल आयन की तुलना में टोटल एनर्जी तो कम ही होगी, ओके। सो दिस इज दिस काइंड ऑफ डायग्राम वी कैन एक्सपेक्ट, दैट है आपका फ्री मेटल आयन है, देयर इज हाईएस्ट अमाउंट ऑफ एनर्जी, स्फेरिकल फील्ड में पहले आए तो बिकॉज ऑफ अट्रैक्शन आपका एनर्जी डिक्रीज किया, स्फेरिकल फील्ड में ही रिपल्शन की वजह से थोड़ा सा एनर्जी इंक्रीज किया, और स्फेरिकल फील्ड से जब ऑक्टाहेड्रल में आए तो केवल क्या हुआ, रीडिस्ट्रीब्यूशन ऑफ चार्ज होने की वजह से केवल और केवल स्प्लिटिंग हो गया क्योंकि ऑक्टाहेड्रल में डायरेक्शनैलिटी आ गई, ठीक है। नाउ आई थिंक इट इज क्लियर ऑल ऑफ दिस, ओके। सो लेट अस मूव टू द नेक्स्ट पार्ट।
अगर कोई कंफ्यूजन है तो आप क्लियर है, आप लोगों को क्लियर है मैम? यस मैम, द एनर्जी गैप बिटवीन द फ्री मेटल आयन एंड द रिपल्सिव फेज ऑफ स्फेरिकल फील्ड मैम, दैट विल बी द स्टेबलाइजेशन एनर्जी ऑफ दैट मेटल कॉम्प्लेक्स. ओके यू ओके हाँ, सो दैट इज यू कैन से इट एज द यू नो फॉर द एनर्जी ऑफ फॉर्मेशन या कुछ इस टाइप का, जैसे एनर्जी ऑफ फॉर्मेशन आप बोल सकते हैं. तो ये तो वैसा ही हो गया. अगर आप सॉरी अगर आप एनर्जी के आप पूछेंगे तो उसको क्या बोलते हैं ऐसे. अब ये तो सिंपल है, जब भी एनर्जी आएगा तो ऑलवेज रिमेम्बर दिस ग्राफ. ये आपका फ्री मेटल आयन था, ठीक है, और ये आपका कॉम्प्लेक्स है जो कि ऑक्टाहेड्रल है, ठीक है. तो ये एनर्जी इसकी एनर्जी ऑफ फॉर्मेशन है जो आपकी ओवरऑल एनर्जी कॉम्प्लेक्स की आई, ठीक है. इज इट सो? यस मैम. ओके सो ये तो वही है, ये तो सिंपल है. आपका फ्री मेटल आयन जब भी रहेगा हाईएस्ट अमाउंट ऑफ एनर्जी है जब वहां से आप कॉम्प्लेक्स, या आप सपोज आपका एटॉमिक ऑर्बिटल है सॉरी एटॉमिक फॉर्म में है, हाइड्रोजन मॉलिक्यूल बना रहे हैं या एनए प्लस सीएल माइनस है एनएसीएल बना रहे, सेम क्राइटेरिया फॉलो होता है, ठीक है. सेम ग्राफ ही आपको वहां पे रिप्रेजेंट होगा. दिस डायग्राम दैट वी सॉ हियर द प्रीवियस वन, दिस ओनली एक्सप्लेन्स दैट व्हाट हैपेंस व्हेन वी स्टडी इट इन स्टेप वाइज मैनर. टोटल देयर विल बी फ्रॉम फ्री मेटल आयन टू द कॉम्प्लेक्स देयर विल बी डिक्रीज इन एनर्जी व्हिच यू कैन रिप्रेजेंट विद दिस ग्राफ. ओके बट वो डिक्रीज में कितने फैक्टर्स इन्वॉल्व है, दैट इज व्हाट वी वर टॉकिंग अबाउट, राइट. ऑल द फैक्टर्स दैट आर बीइंग इन्वॉल्व. So it is, we are in a way we are explaining a hypothesis to explain the bonding, right? But bonding हम तभी explain करेंगे ना जब compound का formation हो चुका है, ठीक है. तो आपको ये पता है कि आपका ये complexes stable है, form हो चुका है, इनका formation हमको bonding से explain करना है. That means अगर आपका complex formed है तो उसकी energy always उसके free metal ion से कम ही होगी. That is why it is being formed. Otherwise, it would not be stable in normal condition. ठीक है? Normal condition में नहीं stable होगा. Okay, आज. Ma'am. Yes. Ma'am, can orbital be interconverted by the symmetrical operations? What? Can orbital be interconverted by symmetrical operations? Interconverted. Yes. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Just let me talk about the symmetry of orbitals. Okay, that we will see. Okay. So here okay. we already explained all this point. Okay. Octahedral field may degeneracy of d orbital is lost. The set of three lower degenerate orbital is called T2g, while the two higher energy orbitals are called Eg. The separation between T2g and Eg is conventionally or conveniently represented by delta O or 10dq. Okay, ये जो difference है T2g और Eg orbital का, here I think I have not mentioned out. Okay, this is represented by delta O or 10dq. So ये जो splitting है इसको बोलते हैं crystal field splitting. ठीक है. The splitting of d orbitals in octahedral field in presence of any ligand is called, sorry, in presence of ligands or in presence of octahedral field, this splitting is called crystal field splitting in octahedral field. That is why ye O represent karta hai octahedra and delta represents the crystal field splitting. I'm emphasizing the word splitting because crystal field stabilization energy is different from crystal field splitting. Always remember, crystal field stabilization energy is something which we can calculate. Crystal field splitting is something which is the inherent property of compound. T2g or Eg कितना separate होंगे एक दूसरे से, that depends on the type of ligand, right? और ये एक experimentally observed data है. ये आप calculate नहीं कर सकते कि T2g और Eg के बीच का gap कितना होगा, ठीक है? ये आपको हमेशा spectra से generate करना होगा. बट क्रिस्टल फील्ड स्टेबिलाईजेशन एनर्जी यू कैन कैलकुलेट. क्यों ऐसा कह रहे हैं? जब आप क्रिस्टल फील्ड स्टेबिलाईजेशन एनर्जी कैलकुलेट करते हैं तो आप बोलते हैं 1.2 डेल्टा ओ, 1.6 डेल्टा ओ, लेकिन डेल्टा ओ का कितना वैल्यू होगा दैट वी डू नॉट नो, दैट वी ओनली ऑब्टेन फ्रॉम द स्पेक्ट्रा. बट मैं उसको बाद में फिर से एक्सप्लेन करूंगी. बट ऑलवेज रिमेम्बर क्रिस्टल फील्ड स्प्लिटिंग इज डिफरेंट फ्रॉम क्रिस्टल फील्ड स्टेबिलाईजेशन एनर्जी. ठीक है. Crystal field splitting is the extent of splitting of T2g and Eg orbital in presence of
ligand field. This ligand field may be octahedral, this ligand field may be tetrahedral, right? So this is the crystal field splitting, and that is represented by delta O or 10 dq. E refers to doubly degenerate orbitals, that is why 2,4 degeneracy. T refers to triply degenerate orbitals. ये तो डबली डिजनरेट का मतलब समझ रहे हैं, इजी में आपके दो ऑर्बिटल है डी एक्स स्क्वायर माइनस वाई स्क्वायर, जिनकी एनर्जी सेम है, डी एक्स स्क्वायर माइनस वाई स्क्वायर की एनर्जी में कोई चेंज नहीं है, ठीक है? सो उसको हम लोग बोलेंगे डबली डिजनरेट और टू फोल्ड डिजनरेसी. टी टू जी में आपके तीन ऑर्बिटल है, डी एक्स वाई, वाई जेड और जेड एक्स, उन तीनों की एनर्जी बराबर है, उसमें कोई स्प्लिटिंग नहीं है ऑक्टाहेड्रल फील्ड में, तो उसको हम लोग बोलेंगे ट्रिपली डिजनरेट, जिसको हम लोग टी से रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है? पी ऑर्बिटल्स की भी सिमेट्री हम लोग बता सकते हैं, ठीक है? पी ऑर्बिटल की भी सिमेट्री टी वन यू के फॉर्म में या इस टाइप से हम लोग लिखते हैं उसके भी सिमेट्री, ठीक है? तो पी ऑर्बिटल्स भी ट्रिपली डीजनरेट है, बट हम लोग तो अभी पी ऑर्बिटल की स्प्लिटिंग की बात नहीं कर रहे, बट दैट स्प्लिटिंग कैन हैपन इन स्क्वायर प्लेनर फील्ड, ठीक है? पी ऑर्बिटल का भी स्प्लिटिंग हो सकता है लाइक लीनियर फील्ड या स्क्वायर प्लेनर फील्ड में, दैट वी कैन सी इन सम अपकमिंग क्लासेस, ओके? एंड पी ऑर्बिटल की भी सिमेट्री, जैसे हम ई और टी से रिप्रेजेंट कर रहे हैं, उससे पी ऑर्बिटल्स को भी लिख सकते हैं, ओके? ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्सेस में अब बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, यू कैन सी हियर रिटेन In the octahedral complex having six identical ligands, the middle center lies and the center of inversion. With respect to center of inversion, d orbitals maintain the same sign of wave function in opposite lobe. ये बहुत बड़ा सेंटेंस है और आई थिंक इट इज क्वाइट कंफ्यूजिंग ऑल्सो, ठीक है? पहला चीज ये समझिए, जो g टर्म्स है, g रिप्रेजेंट करता है g rayed, ठीक है? जैसे आपने टी टू जी लिखा, अभी मैंने किसी को बताया कि प्योर ऑर्बिटल के लिए टी वन यू टर्म यूज करते हैं, ठीक है? सो टी टू जी लिखने का मतलब है जी रेट, जी रेट का मतलब है सेंट्रोसिमेट्रिक. सो व्हाट डू वी मीन बाय सेंट्रोसिमेट्रिक? दिस इज नॉट समथिंग विच इज इन द सिलेबस, बट स्टिल सिंस दिस टर्म वी हैव टू एक्सप्लेन दैट व्हाट इज सेंट्रोसिमेट्रिक. सो व्हेनेवर वी परफॉर्म सम सिमेट्रिक ऑपरेशंस, लाइक इफ वी परफॉर्म द इन्वर्जन, there should not be any change in the sign of the orbital. So ये चीज भी आपको थोड़ा सा confusion लग रहा होगा, इसको भी हम लोग explain करेंगे. Yes. Z means जब हम लोग से clockwise या anti-clockwise में अगर rotate करेंगे तो उसमें change नहीं होंगे. नहीं नहीं, ऐसा नहीं है, clockwise anti-clockwise exactly नहीं है. I will show you what is Z. पहली बात ये हमेशा ध्यान रखिए, octahedral field अगर छह ligands आपके identical हैं, ठीक है? Like कॉपर NH3 6 2 प्लस, ठीक है? छह लिगेंड आपके आइडेंटिकल है तो ऑक्टाहेड्रल फील्ड हमेशा सेंट्रोसिमेट्रिक होगा. दैट मीन्स वहां पे हम टी टू जी और ई जी नोटेशन यूज करेंगे. लेकिन अगर छह और बाई छह के छह लिगेंड आइडेंटिकल नहीं है, जैसे कल एक केस बताया था CO NH3 5 Cl, मतलब आपके पास पांच अमोनिया और एक क्लोरीन है, ये भी ऑक्टाहेड्रल फील्ड है क्योंकि छह लिगेंड है, बट ये फील्ड नॉन सेंट्रोसिमेट्रिक होगा, ठीक है? सो ऑलवेज रिमेम्बर, जी रेफर्स टू जी रेड एंड रेफर्स टू सेंट्रोसिमेट्रिक ऑक्टाहेड्रल फील्ड, बट कंडीशन इज दैट ऑल द सिक्स लिगेंड शुड बी आइडेंटिकल, ठीक है? ओके, नाउ वी हैव टू अंडरस्टैंड दैट व्हाट इज सेंट्रोसिमेट्रिक एंड व्हाट इज नॉन सेंट्रोसिमेट्रिक, ठीक है? सो अगर नॉन सेंट्रोसिमेट्रिक होता है तो यू टर्म यूज करते हैं, अन जी रेड. जैसे हमने जी रेड लिखा जी से, वैसे ही हम लिखते हैं यू. जैसे मैंने पी और बाइटल को बताया टी वन यू, तो यू रिप्रेजेंट अनजीरेट सिमेट्री. यस, उसमें सेंटर ऑफ सिमेट्री एब्सेंट होता है, एब्सेंट होता है. यस यस, नॉन सेंटर. या सो यू इज अनजीरेट एंड जी इज योर जीरेट. सो पहले जीरेट अनजीरेट समझ लेते हैं, तो फिर अच्छा. सो ये बहुत कॉमनली दिस डायग्राम यू कैन फाइंड ऑन इंटरनेट, ओके? So here I have represented one orbital. Suppose ये आपका, मैंने यहाँ पे एक pi molecular orbital है, ये p orbital भी हो सकता है. So पहले आपको inversion operation perform करना है और उसके बाद आपको sign of orbital देखना है,
अगर साइन सेम रहता है तो जी रेड होता है, साइन चेंज हो जाता है तो अनजी रेड होता है. सो दिस इज वन ऑर्बिटल, जो अपर लोब है उसको हमने प्लस से रिप्रेजेंट किया है, लोअर लोब को हमने माइनस से रिप्रेजेंट किया है. अब आपने उसको अलोंग दिस एक्सिस फ्लिप कर दिया, ठीक है. फ्लिप करने का मतलब क्या है, वर्टिकली अगर आपने फ्लिप किया है, सॉरी हॉरिजॉन्टली फ्लिप किया है, तो क्या होगा, जो नेगेटिव है वो ऊपर चला गया नेगेटिव लोब और पॉजिटिव लोब नीचे आ गया, ठीक है. अब इसको वर्टिकली फ्लिप करेंगे तो भी कोई चेंज नहीं होगा साइन में, क्योंकि आपका एक ही लोब है. वर्टिकली अगर आप फ्लिप करेंगे इस अलोंग दिस रेड लाइन, अगर उसको वर्टिकली फ्लिप करेंगे तो कोई चेंज नहीं होगा. तो इसलिए आपका ये जो ऑर्बिटल है वो अनजीरेड है, बिकॉज इसका अल्टीमेटली ओरिजिनल ऑर्बिटल से साइन चेंज हो गया सिमेट्री ऑपरेशन के बाद. पहले वाले ओरिजिनल ऑर्बिटल में क्या था, प्लस माइनस था. जब आपने सिमेट्री ऑपरेशन परफॉर्म किया तो ये माइनस प्लस हो गया, दैट मीन्स इट हैज द ऑर्बिटल हैज चेंज इट्स साइन एंड दैट इज वाई इट इज अनजीरेड. ओके ओके. अगर आप इस तरह का कोई ऑर्बिटल है, ये आपका पाई मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल लिखा हुआ है, ऐसा पी ऑर्बिटल के साथ भी हो सकता है, दैट इज वाई पी ऑर्बिटल को हम T1 यू सिमेट्री से शो करते हैं, अनजीरेड होता है, ठीक है. सिंस इतना डिटेल में नहीं पढ़ना है, दैट इज वाई आई वॉज नॉट एक्सप्लेनिंग टिल नाउ दीज थिंग्स. अब ये टाइप का ऑर्बिटल देखिए, जहां पे आपके पास डबल डंबल शेप्ड है, जैसे आपका पाई एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल है या आपका डी ऑर्बिटल है, ठीक है. सो आपने पहले इसको हॉरिजॉन्टली फ्लिप किया, तो दैट मीन्स प्लस माइनस हो गया, माइनस प्लस हो गया, हॉरिजॉन्टली फ्लिप किया. फिर आपने वर्टिकली फ्लिप किया तो फिर से प्लस माइनस और माइनस प्लस हो गया. ओके, आई विल एक्सप्लेन इट विद द व्हाइट बोर्ड, आई थिंक थोड़ा सा कंफ्यूजन होगा. सो इट इज सिंपल थिंग, जस्ट the symmetry operation, since we are only, okay, so suppose this kind of orbital is there, okay. पहला क्या है, आपको इस along आपको orbital को flip करना है, ठीक है. तो पहले operation के बाद क्या होगा, lower will have the positive charge, upper will have the negative charge, is it clear? अब आपको क्या करना है, इस axis के along आपको flip करना है. तो ये तो एक ही lobe है, तो इस axis के along भी flip करेंगे तो कोई change नहीं होगा sign में. But as compared to the original orbital, the sign of the orbital after the symmetry operation has changed, right? And that is why we call it as ungirate. Okay. Now consider the orbital which has two lobes. Okay. This is the positive, and these are the negative ones. Okay. पहला operation इस axis के along अगर आपने किया, ठीक. तो दैट मीन्स आपको फ्लिप करना है, दिस विल कम हियर एंड दिस विल गो हियर, राइट. दैट मीन्स नाउ द ऑर्बिटल दैट यू विल बी हैविंग, दिस विल बी माइनस, दिस विल बी प्लस, दिस विल बी माइनस, दिस विल बी प्लस. ओके, अब आपको इस एक्सिस के को अगर रोटेट कर देंगे तो भी चेंज हो जाएगा. सो ओके, दिस प्लस विल गो हियर बिकॉज आपने इस एक्सिस पे उसको रोटेट किया है. सो ओके, but as compared to the original orbital after the symmetry operation, the sign of orbital does not change, that is why it is called g-rayed. This is in the terms of orbitals. Okay, this one is the upper one is un-g-rayed and the lower one is g-rayed. Okay, so if you look at in this diagram here, we have represented, the people have represented pi molecular orbital. Okay, pi molecular orbital ka shape aisa hota hai, that I think all of you must be with. And this is pi antibonding molecular orbital. So pi molecular orbital hamesha ungirate hote hain. Pi anti, this is always asked in the competitive examination. So always remember, pi molecular orbitals are always ungirate. That is why we write pi g. Okay, pi u. Pi star, that means antibonding pi molecular orbital are always written as pi star g. If you have studied the molecular orbital in the first semester from some standard book, there they mentioned that sigma g hai ya sigma u hai or pi star g hai pi u hai, always they mention the symmetry of the orbital, right? So for you the whole day is aap sigma bonding or sigma antibonding orbital ka g-rayed un-g-rayed pata karke aaiye, uska diagram bana ke practice bhi kar lijiye. Maybe it will be asked in some examination, so you have to have idea about this at least orbitals, ki un-g-rayed or g-rayed kya hai orbitals mein, theek hai.
तो ऑलवेज रिमेम्बर, जब आपको पाई ऑर्बिटल है, मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल है, वो हमेशा पाई यू से रिप्रेजेंट होगा. अगर आप कभी सीओ या नाइट्रोजन मॉलिक्यूल का मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल डायग्राम देखे होंगे, सो सम स्टैंडर्ड बुक दे ऑलवेज मेंशन द सिमेट्री ऑफ दैट पर्टिकुलर ऑर्बिटल. ओके, सो दिस सिमेट्री कम्स फ्रॉम दिस फैक्टर. ओके, आपको सिग्मा बॉन्डिंग और सिग्मा एंटी बॉन्डिंग का पता कर लेना है, एंड देन यू हैव टू टेल टेल इट टू नेक्स्ट क्लास. एंड मीन टाइम में इफ यू वॉन्ट यू कैन पोस्ट दोज डायग्राम्स इफ यू हैव मेड करेक्टली इन द क्लास रूम. ओके, आई विल सी दोज डायग्राम्स, सिग्मा बॉन्डिंग और सिग्मा एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल का इन्वर्जन करके जीरेड और अनजीरेड सिमेट्री बनाइए और उसका क्लासरूम में पोस्ट करिए. आई विल मेक अ क्लास वर्क टूडे फॉर दिस काइंड ऑफ ऑपरेशन. सो उस क्लास वर्क में आप उसको पोस्ट कर दीजिएगा. ठीक है, आई विल सी. ओके मैम, इन केस ऑफ डीजेड स्क्वायर, मैम उसमें थोड़ा सा डिफरेंट आता है ना अदर के कंपैरिजन. नहीं कि वो है तो जीरेड ही. ठीक है, बिकॉज अच्छा एक सेकेंड, जो टी टू जी और ई जी और वाइटल जो हमने बताया है, वहां जो जी टर्म स्पेसिफाई कर रहा है, दैट इज बिकॉज ऑफ सेंटर ऑफ सिमेट्री ऑफ ऑक्टाहेड्रल फील्ड. वहां पे इंडिविजुअल वाइटल की सिमेट्री वी आर नॉट टॉकिंग अबाउट एट दैट पर्टिकुलर टाइम. ठीक है, अच्छा, बट आपने क्वेश्चन सही पूछा. अगर आप नॉर्मली देखें तो डी ऑर्बिटल जीरेड होता है और पी ऑर्बिटल अनजीरेड होता है. ठीक है, डी ऑर्बिटल जीरेड है. dz² को इफ यू रिमेम्बर करेक्टली इट इज ऑल्सो लीनियर कॉम्बिनेशन ऑफ टू ऑर्बिटल्स हैविंग टू लोब्स, dz² - x² dz² - y². ओके, इफ माय वॉइस इज स्टिल कमिंग. यस मैम, यस मैम, सो दैट इज व्हाई इट इज जीरेड. ओके, हमने रिप्रेजेंट करते हैं हम उसको पी ऑर्बिटल की तरह और एक कॉलर एक्स वाई प्लेन में वी मेक इट, बट इट इज एक्चुअली डबल, इट ऑल्सो हैज टू लोब्स, राइट, दो ऑर्बिटल्स का कॉम्बिनेशन है, सो दैट इज व्हाई इट इज रिप्रेजेंटेड जीरेड. ओके, जस्ट आई विल शो, आई स्टिल हैव 5 मिनट्स और नॉट, I still have 5 minutes. Okay, I just want this calculation to be finished today. Okay, because this is something very important. Now, अगर आपने splitting diagram पढ़ा है, तो barycenter से EG की energy कितनी है या barycenter से T2G की energy कितनी है, वो आपको books में लिखा हुआ मिल जाता है. ठीक है, बट वो energy कैसे calculate की गई, this is a very simple, you know, simple correlation है. कैसे, मैंने आपको क्या बताया, whenever we are arranging the metal ion from the spherical to an octahedral field, there is the increase in the energy of EG orbital should be equal to decrease in the energy of T2G orbital. Tabhi aapka barycenter constant hoga. Theek hai? So EG mein kitna energy ka increase hoga ya T2G mein kitna energy ka decrease hoga? This is simple mathematics. This is not something which is related to certain kind of experiments. Kya hai mathematics? अब आप एक सिस्टम कंसिडर करिए जहां पे डी ऑर्बिटल में 10 इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट है. ठीक है, सपोज आपने D10 सिस्टम किया, क्योंकि 10 इलेक्ट्रॉन का मतलब है कि सारे इलेक्ट्रॉन्स इक्वल अमाउंट ऑफ रिपल्शन फील कर रहे होंगे, सारे ऑर्बिटल्स कंप्लीटली फील्ड है. अगर हम D9 या D8 सिस्टम लेते तो हम एक आइडियल सिस्टम नहीं कंसिडर कर पाते. ठीक है, क्योंकि हो सकता है कि D9 है तो कुछ एक ऑर्बिटल में ज्यादा रिपल्शन होगा और D8 में किसी में कम होगा. ठीक है, सो एक हम आइडियल केस रखते हैं D10 का. हम लोग क्या करने जा रहे हैं, वी आर गोइंग टू सी दैट व्हाट शुड बी द इंक्रीज इन एनर्जी ऑफ ईजी एंड व्हाट शुड बी द डिक्रीज इन द एनर्जी ऑफ टी2जी ऑन द बेसिस ऑफ सिंपल मैथमेटिक्स. ओके, सो आपने D10 सिस्टम कंसीडर कर लिया. ठीक, अब D10 सिस्टम में सपोज कैपिटल ई इज द एनर्जी ऑफ इलेक्ट्रॉन, ईच इलेक्ट्रॉन, सो टोटल एनर्जी ऑफ दिस D10 सिस्टम विल बी 10E. दिस इज ओनली हाइपोथेटिकल सिचुएशन दैट वी आर टॉकिंग अबाउट. अगर कैपिटल ई एक इलेक्ट्रॉन की एनर्जी है, सो 10E विल बी द एनर्जी ऑफ टोटल 10 इलेक्ट्रॉन्स. ओके ओके, सो नाउ वी आर कंसिडरिंग, दिस इज योर बैरिसेंटर. नाउ वी आर कंसिडरिंग दैट इंक्रीज इन द एनर्जी ऑफ ईजी इज रिप्रेजेंटेड बाई एक्स. ओके, एंड डिक्रीज इन द एनर्जी ऑफ टी2जी इज रिप्रेजेंटेड बाई वाई. ओके, वी हैव 10 इलेक्ट्रॉन्स, एनर्जी ऑफ ईच इलेक्ट्रॉन इज कैपिटल ई, एनर्जी ऑफ टोटल सिस्टम विल बी 10 × कैपिटल ई. ईजी ऑर्बिटल के एनर्जी का इंक्रीज है एक्स और टी2जी ऑर्बिटल के एनर्जी का डिक्रीज है वाई. ठीक है, सो कैन वी राइट 10E शुड बी इक्वल टू 4 × E प्लस एक्स प्लस 6 × E माइनस वाई.
क्योंकि T2g में आपके कितने इलेक्ट्रॉन्स होंगे, 6 इलेक्ट्रॉन्स होंगे, 6 इलेक्ट्रॉन्स की एनर्जी 6 कैपिटल E हो गई, बट बैरी सेंटर से डिक्रीज है अमाउंट का वाई का, दैट रूट 6E-Y, राइट। एंड सिमिलरली आपका ईजी में 4 टोटल इलेक्ट्रॉन्स है, तो 4 एनर्जी इलेक्ट्रॉन्स की एनर्जी हो गई 4 × E, बट बैरी सेंटर से एक्स अमाउंट ऑफ एनर्जी इंक्रीज कर गया, सो दैट इज वाई वी हैव रिटन 4 × E + X। ओके, एम आई क्लियर अप टू दिस पॉइंट? यस मैम। यस, ओके, सो नाउ यू कैन जस्ट कैलकुलेट द वैल्यू ऑफ एक्स एंड वाई। ओके, अगर यहाँ से आप कैलकुलेट करना शुरू किए तो पता चलेगा 4x = 6y, क्योंकि 10e 4e + 4x + 6e - 6y, तो आपका 10e 10e कैंसिल हो जाएगा, 4x = 6y आ जाएगा। ठीक है, यहाँ तक समझ में आ रहा है? अगर 4x = 6y है, वी अंडरस्टैंड दैट x + y = 10 dq। हमने अभी बताया कि ये टोटल एनर्जी का जो डिफरेंस है वो x + y आपका 10 dq के बराबर है। ठीक है, तो वहां से आप कैलकुलेट करेंगे तो x आ जाएगा 6 dq, y आ जाएगा 4 dq। दिस कैलकुलेशन आप घर पे भी ट्राई कर सकते हैं, आप मैंने सारे स्टेप्स नहीं लिखे हैं यहाँ पे, बट ये सिंपल मैथमेटिक्स है। क्यों? क्योंकि नीचे 3 ऑर्बिटल है, 6 इलेक्ट्रॉन है, तो 6 इलेक्ट्रॉन की एनर्जी को अगर के डिक्रीज को अगर हमको 4 इलेक्ट्रॉन के एनर्जी के इंक्रीज से कॉम्पनसेट करना है, तो डेफिनेटली एक्स का वैल्यू वाई से ज्यादा होगा। ठीक है, तो ये सिंपल मैथमेटिक्स है, x = dq y = 4 dq। दैट मीन्स इंक्रीज इन एनर्जी ऑफ ईजी ऑर्बिटल इज बाय एन अमाउंट ऑफ 6 dq, एंड डिक्रीज इन द एनर्जी ऑफ ऑर्बिटल इज बाय एन अमाउंट ऑफ 4 dq। टोटल विल बी 10 dq। ओके, सो दिस कैलकुलेशन यू कैन डू इन डिटेल एट योर होम। ओके, इट इज वेरी सिंपल मैथमेटिक्स, बस ये केवल कोरिलेशन है कि 10 इलेक्ट्रॉन्स है, उनको हमने दो सेट में डिस्ट्रीब्यूट किया है, वन हैज 6 इलेक्ट्रॉन्स, वन हैज 4 इलेक्ट्रॉन्स, सो हाउ वी कैन कोरिलेट दिस वन। ओके, सो ओके, लेट अस स्टॉप हियर एंड सी यू ऑल इन नेक्स्ट क्लास। टिल देन आई हैव येट लेफ्ट दिस क्वेश्चन जो मैंने पूछा था पी ऑर्बिटल का स्प्लिटिंग का इन दी नॉन सेंट्रोसिमेट्रिक फील्ड। ओके, एंड सेकेंड आपको जो करना है टूडे, आई विल क्रिएट दिस इन क्लासरूम, यू डू द सिमेट्री ऑपरेशन फॉर सिग्मा बॉन्डिंग एंड एंटी बॉन्डिंग ऑर्बिटल एंड गेट द सिमेट्री दैट वेदर इट विल बी जीरेट और अनजीरेट। जस्ट एक पेज पे लिख के, अपना नाम लिख के, रोल नंबर लिख के, यू कैन पोस्ट इट इन द क्लासरूम। ठीक है, दिस इज समथिंग विच यू शुड बी डूइंग रेगुलरली, क्योंकि सिमेट्री के क्वेश्चन ऑलवेज दीज आर आस्क्ड इन द एग्जामिनेशन। ओके ओके, सो इफ लेट अस फिनिश हियर एंड सी यू ऑल इन द नेक्स्ट क्लास। थैंक यू मैम। थैंक यू मैम। थैंक यू।